हाय फ्रेंड्स, मेडी पिल्स में आपका स्वागत है। आज मैं टस्क्यू डीएक्स टैबलेट के बारे में जानकारी देती हूँ। जानकारी देने से पहले आपसे विनती है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, टस्क्यू डीएक्स टैबलेट को एलर्जी से होने वाले खांसी, ड्राई कॉफ, गले में खुजली, दर्दनाक खांसी, स्नीजिंग, कॉमन कोल्ड, रन्नी नोज, बड़ा नाक आदि का इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। फिर से बता रहे हूँ फ्रेंड्स, टस्क्यू डीएक्स टैबलेट को एलर्जी से होने वाले खांसी, ड्राई कॉफ, गले में खुजली, दर्दनाक खांसी, स्नीजिंग, कॉमन कोल्ड, रन्नी नोज, बड़ा नाक आदि का इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। टस्क्यू डीएक्स टैबलेट को ब्लू क्रॉस कंपनी मैन्युफैक्चर करता है। इसका दाम 10 गोलियों का स्ट्रिप्स के लिए सिर्फ 42 रुपीज़। इसमें डेक्स्ट्रोमिथापन 10 mg, क्लोरोपिनेरामिन 2 mg और पीनल प्राइन 5 mg इंग्रेडिएंट मिला हुआ है। डेक्स्ट्रोमिथापन कॉफ को कम करने में मदद करता है। क्लोरोपिनेरामिन एक एंटीहिस्टामिन है, ये एलर्जी को कम करता है फ्रेंड्स। पीनल प्राइन एलर्जी, कॉमन कोल्ड, बड़ा नाक को कम करता है। टस्क्यू डीएक्स टैबलेट सभी मेडिकल स्टोर में उपलब्ध है। टस्क्यू डीएक्स टैबलेट को एक गोली दिन में 3 बार लेना चाहिए। इसे लेने से स्किन रैशेस, ड्रोजीनेस आदि से इफेक्ट हो सकता है। दोस्तों, किसी भी मेडिसिन लेने से पहले डॉक्टर का सलाह ज़रूर लेना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।